मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ईयरफोन जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का हो सकता है। और ये जो प्रोडक्ट है ये सिम ऐप से आया। सिम ओपन कर लेते हैं। एट हाईटेक फ्लोरा TWS78 इस प्रोडक्ट का नाम है। गाइस आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। मैंने इसमें ब्लैक ऑर्डर किया है। प्रीमियम टाइप सा लग रहा है और सॉफ्ट टच है इसके साथ, थोड़ा वो अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें आपको बटन भी देखने को मिलेगा। लॉन्ग को 800 रुपये का अराउंड देखने को मिल जाएगा और आपको व्यू प्रोडक्ट का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा। यहाँ पे जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हो। बाकी मुझे प्राइस के हिसाब से डिसेंट सा प्रोडक्ट लगा। बहुत ज़्यादा अच्छा मैं नहीं बोलूँगा, हाँ, लेकिन ठीक ठाक प्रोडक्ट है।